बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से मूसलाधार बारिशें, आंधी या लबारी, बर्फ़बारी का इम्कान कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के बाहरी इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, हरीपुर, कलरसीदान, तेलंगाना, चकवाल, मंडी वालदीन, सियालकोट, इसके अलावा मुजफ्फराबाद, कालाबाग, बाग, कोटली, रावलाकोट, जबकि दीर, धुरूश, चित्राल, मंदियान, कालौम, पटग्राम, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। बाज़ मकामात पर बारिश का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश या लबारी और बर्फबारी का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, हरीपुर, कलरसीदान, तेलंगाना, चकवाल, मंडी वालदीन, सियालकोट, इसके अलावा मुजफ्फराबाद, बाग, कालाबाग, कोटली, रावलाकोट, जबकि दीर, दुरूश, चित्राल, मंदियान, कालौम, पटग्राम, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा ले, एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। मोटे ओले, शदीद तूफ़ान, तूफ़ानी बारिश भी मुमकिन है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।